Hello everyone and welcome to Aisha's Kitchen। आज हम बनाएंगे जीरा आलू। ये एक आसान सी स्नैक रेसिपी है जिसे आप बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ बना सकते हैं। ऐसी क्विक और इजी रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सबसे पहले एक पैन में थोड़ा सा तेल गरम कर लें। इसमें आप डालेंगे क्रश किया हुआ जीरा और धनिया। इसे तेल में अच्छी तरह से भून लें। अब डालेंगे रेड चिली फ्लेक्स, आमचूर पाउडर और चाट मसाला। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लें और अब डालें उबला और कटा हुआ आलू। आलू को अच्छे से मसाले में मिक्स कर लें। स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक डाल दीजिए। और आखिर में डाल दीजिए कटा हुआ हरा धनिया। तो लीजिए, जीरा आलू परोसने के लिए तैयार है। आई होप आपको ये क्विक रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।